सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। कैसे आप सभी लोग। सो आज हम लोग आए हैं मौसी को छोड़ने यहाँ पे स्टेशन में। और देखिए स्टेशन एकदम अच्छा लग रहा है। मस्जिद जैसे कि मैं तो मस्जिद जाती नहीं हूँ, टेंपल जाती हूँ। सो गाइस ये देखिए, ये एकदम अब लग रहा है ना मस्जिद जैसा। ग्रीन कलर लग रहा है, कलर चेंज हो रहा है। आई थिंक अपग्रेड हो गया है ये। हाँ तो गाइस देखिए व्यू हो गया। मैं आपको एकदम अच्छे से दिखा के भेज सकती हूँ। तो गाइस फिर से जगह वाले दिखा देती हूँ। और जो ये हम लोग की जो मस्त दिखा रही है सब दिखा देती हूँ। ये पापा, ये मम्मा है और ये देखिए मेरा सीना। ये दिल्ली पे है। मैं इन्हीं को दिखा दे रहा नहीं, यही इन्हीं को दिखाई थी हम, इसलिए हम लोग इन्हीं को छोड़ने जा रहे थे। एक बार फिर से दिखा देती हूँ। वीडियो हमारे साथ एंड होने वाली है। तो गाइस देखिए आपको कैसा लग रहा है यहाँ का जो है, यहाँ पर अजीब सा मुझे